بسم الله الرحمن الرحيم بہرے امامت و ولایت کا بہرے نسبت سے ازدواج مبارک یعنی قسیم الجنت و النار کا خاتون جنت سے اب مبارک اور قرآنی الفاظ میں کہوں تو یوں کہ سورۃ القدر کا سورۃ الحمد سے ازدواج مبارک مرج البحرین کا جشن ہے اور جن آیات کا انتخاب کیا ان کا تعلق سورہ فجر سے آیت نمبر ایک سے لے کر پانچ تک 89 سورہ ہے وہ یا سورہ حسین سے ہم نے ان آیات کو پڑھا ہے کیونکہ سورہ فجر سورہ امام حسین علیہ السلام ہے برس سے ساجد آل محمد امام جعفر ساجد علیہ السلام اس لیے کہ اس سورہ کا اختتام ان آیات پر ہے کہ یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. ان آیات کی وجہ سے امام صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ سورہ سورہ امام حسین علیہ السلام ہے. راضیہ مرضیہ, جس نفس سے خدا راضی ہو اسے مرضیہ کہتے ہیں, جو نفس خدا سے راضی ہو اسے راضیہ کہتے ہیں. بی بی فاطمہ تو زہرا کا لقب بھی ہے راضیہ اور مرضیہ. وہ بی بی جو خدا سے راضی ہو اسے راضیہ کہیں گے, جس بی بی سے خدا راضی ہو اسے مرضیہ کہیں گے. آج راضیہ اور مرضیہ بی بی کے عقد کا جشن ہے اس سے کہ جس کے پاس اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ساری رضائیں موجود ہیں. شب ہجرت بستر رسالت پر جس نے اپنے نفس کو بیچا اور مرضی پروردگار کو خرید لیا. تو عرض خدمت یہ ہے کہ گفتگو بہت طولانی بھی ہو سکتی ہے, لیکن اس وقت صحت و طبیعت اتنی اجازت بھی نہیں دے رہی کہ میں بہت تفصیل میں جاؤں, لیکن جشن کی خاطر آپ کی خدمت میں یوں حاضر ہوا ہوں کہ جن آیات کو ہم نے پڑھا ہے ان آیات کا تعلق جشن عقد بی بی فاطمہ اور مولا علی علیہ السلام سے بھی ہے اور ذی الحج کے ان 10 ایام سے بھی جو شروع ہونے والے ہیں. ارشاد اقدس الہی ہے والفجر ولیالٍ عشر, ایک فجر کی قسم اور 10 راتوں کی قسم. تفسیر قمی میں صادق آل محمد کی حدیث موجود ہے کہ 10 راتیں ذی الحج کی 10 راتیں ہیں, اگرچہ کہ اس کی ایک اور تعویل محرم کی 10 راتیں بھی ہیں, اور عین ممکن ہے کہ دونوں تفاسیر یا دونوں تعویل اپنے مقام پر درست ہوں, لیکن جو حدیث میں ہے تفسیر قمی میں وہ یہ ہے کہ ذی الحج کی وہ 10 راتیں, کیونکہ امام ابو ابراہیم موسیٰ بن جعفر الکاظم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو کوئی عمل صالح ذی الحج کی ان 10 راتوں سے زیادہ محبوب نہیں ہے. یعنی آپ کوئی عمل صالح انجام دیں جو ذی الحج کی 10 راتوں میں انجام دیں, وہ سب سے زیادہ محبوب ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو, بجائے اس کے کہ باقی ایام میں انجام دیں. اس کی خاص اہمیت ہے, اور ان مومنین کے لیے کہ جو اس سال تمنا تو بڑی رکھتے تھے کہ حج پر جا سکیں, لیکن آخر میں حالات کچھ ایسے بن گئے سعودی گورنمنٹ کے ریگولیشنز کے چینج ہونے کی وجہ سے کہ وہ حج پر نہیں جا سکے, اور بڑی ڈس اپوائنٹمنٹ ہوئی بہت سارے مومنین کو. تو ان کی تسلی کے لیے بھی اور باقی اور مومنین کی تسلی کے لیے بھی ایک جملہ عرض کر دوں کہ ایک عمل ایسا امام نے ان 10 راتوں میں جو ذی الحج کی 10 راتیں جو شروع ہونے لگی ان میں یہ بیان فرمایا ہے کہ اگر کوئی اس عمل کو انجام دے دے تو امام نے فرمایا کہ جتنے حاجی ان سب کے ثواب میں شریک ہوگا اپنے وطن سے اس عمل کو انجام دینے والا, اور وہ ہے مغرب اور عشاء کے درمیان ایک نماز. مغرب اور عشاء کے درمیان ایک نماز کہ جو ان 10 راتوں میں پڑھنی ہے, یعنی 10 دن آپ نے نماز پڑھنی ہے. 10 دن اس لیے کہہ رہا ہوں کہ وہ درحقیقت 10 راتیں ہیں مغرب اور عشاء کے درمیان, جن میں نیت نماز کی بڑی سادہ ہے کہ ذی الحج کی نماز پڑھتا ہوں قربت اللہ, اور تقریباً فجر کی طرح اس کا طریقہ ہے الحمد کے بعد سورہ اخلاص اور ایک آیت, ایک آیت سورہ آراف کی آیت نمبر 142, یہ ذہن میں رکھ لیجئے گا. اس کے کارڈز بھی اویلیبل ہوتے ہیں, آپ موبائل میں اسنیپ شاٹ بھی لے سکتے ہیں اس کا اور دیکھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں. تو سورہ اخلاص کے بعد آپ اس آیت کو پڑھ لیں سورہ آراف کی آیت نمبر 142 پہلی اور دوسری رکعت میں, جس میں ذکر ہے ان 10 ایام کا. وواعدنا موسیٰ 30 لیلہ واتممناہا بعشر فتم میقات ربہ 40 لیلہ,
कि हमने वादा मूसा सलासीन अलैहि, हमने मूसा अलैहिस्सलाम से 10 रातों का, पहले का 30 रातों का वादा किया, उसके बाद मजीद 10 रातों का उसमें इजाफा किया, वतम्मा मीकात रब्बी 40 लैला, तो मूसा के रब का वक्त जो वादा था वो पूरा हो गया 40 रातों तक। वकाल मूसा लिकौमिही, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने कौम से कहा कि उखलफनी हारून के, अपने भाई हारून को मेरा खलीफा समझो तुम, मेरे भाई हारून को, वह असलह और इसलाह करते रहो ए हारून इनकी, वला तत्तबे सबील अल मुफसिदीन, और खबरदार फासिद लोगों का इत्तबा ना करना। ये जो आयत है सूरह आराफ के नंबर 142, इसे आप पढ़ लीजिए, इंशाल्लाह 10 रातों तक अमल अंजाम दें। इमाम मासूम की इस पर गवाही और सनद मौजूद है कि अल्लाह सुभान व तआला तमाम हाजियों के सवाब में से शरीक कर देगा। हज कबूल ही उसका होता है कि जो विलायत के साथ हज अंजाम दे, वरना तो इमाम मासूम की हदीस के मुताबिक भेड़ बकरियां हैं, चौपाए हैं कि जो वहां हाजियों की सूरत में मौजूद है, अगर अली की विलायत के साथ है तो फिर हज मुकम्मल है। इस पर बात वाजे हो रही है, और बल्कि हज पे जब जाते हैं तो हाजी तवाफ भी करते हैं, सही भी करते हैं। तो खुद आज जो जश्न है उस जश्न की मुनासिबत से जुमला कह दूं कि बीबी के मेहर में है पूरी जमीन, ये इमाम ने फरमाया। फिर फरमाया कि चूंकि मेहर फातिमी है पूरी जमीन ये, तो मन मशा अलैहा, जो इस जमीन पर चले मुग गजन ला, लेकिन सैयदा से बुग्ज रखता हो, वह बोल देहा या सैयदा के बच्चों से बुग्ज रखता हो, मशा अलैहा हरामन, उसका तो जमीन पर चलना ही हराम। ऐलान तकूम अस्सा, इमाम ने फरमाया और ये बात है कयामत तक के लिए, कयामत तक के लिए जो जमीन पर चले लेकिन सैयदा से बोझ रखता हो उसका जमीन पर चलना हराम है। मुझसे ना पूछिएगा कि क्यों, ये इमाम ने फरमाया है। ये किसी शायर की शायरी मैंने नहीं पढ़ी, किसी खतीब की खिताबत नहीं पढ़ी, इमाम की रिवायत पढ़ी है मैंने। अब इसका मतलब है कि जो सैयदा से बोझ रखते हुए या उनकी आल से कोई बोझ रखते हुए हज पर भी चला जाए तो वो समझ रहा है कि वो तवाफ कर रहा है, जो जमीन पर चल रहा है वो हराम कर रहा है वो, अगर बोझ सैयदा के साथ है, सही में जो चल रहा है ना जमीन पर, अगर बोझ के साथ है तो उसका चलना जमीन पर हराम। ऐलान तकूम अस्सा, इसकी मिसाल बड़ी वाज़ह है, क्योंकि जमीन सैयदा के मेहर में, यानी इसका मतलब है कि उनकी जाती मिल्कियत है, तो जब जाती मिल्कियत आपकी, जो जाती मिल्कियत हो उस पर मैं आकर नमाज भी पढ़ने लगूं आपकी इजाजत के बगैर, तो नमाज गज़वी कहलाएगी, कोई इबादत नहीं हो रही, वो हराम हो रहा है। तो जैसे जाती प्रॉपर्टी की बात वाजे समझ में आ जाती है ना, कि मैं आपके घर पर आपकी इजाजत के बगैर नमाज भी नहीं पढ़ सकता, वुजू भी नहीं कर सकता जब तक आपकी इजाजत ना हो, तो जब तक सैयदा कौनैन का अगर वो बोझ रख के जमीन पर वो काम करे तो जमीन है ही मिलकर सैयदा कौनैन सलामुल्लाह अलैहा, लिहाजा उसका चलना हराम है। तो वल फज्र व लयालिन अशर, एक तो ये 10 रातें ज़िलहज की 10 रातें, दूसरा ये कि इस जश्न से मुतालिक इन आयात का रब कैसे बनता है, वह भी मैं खिदमत अर्ज कर देता हूँ। तफ़सीर बुरहान की रिवायत है बड़ी लतीफ, ये जो कसम है ना फज्र की कसम, 10 रातों की कसम, वल फज्र व लयालिन अशर व शफ़ वल वतर, ऑड एंड इवन की कसम, जुफ्त और ताक की, वल्लैल इज़ा यसर, और एक रात की कसम जो गुजर रही है, अल्फी ज़ालिक कसमुल लज़ी हिज्र, क्या इन कसमों में साहिबान शऊर के लिए कोई निशानी है या नहीं है। एक इसका जाहिर, बातिन क्या है, बातिन वो है कि जो इमाम ने फरमाया। मैंने अर्ज किया है बार बार, किसी भी आयत का बातिन हम अपने मिजाज के मुताबिक नहीं निकाल सकते जब तक कि कलाम अहले बैत ना हो, ये बात जहन में रखिएगा। यहां आइमा अलैहिस्सलाम की कसम खा रहा अल्लाह सुभानहु व तआला, और इस खास तरतीब से है कि उस तरतीब में भी एक बड़ा लुत्फ है। इमामत शुरू है अली इब्न अबी तालिब से, लेकिन यहां जो कसम शुरू है वह हजरत महदी से, हजरत हुज्जत से कसम है, और ये कसम जारी रहती है मौला अली अलैहिस्सलाम तक। गौर कीजिएगा, वल फज्र, इमाम ने कहा हुवल कायम अल महदी, के हजरत हुज्जत की कसम, फजर से मुराद वो है,
وَلَيَالٍ عَشْر اور دس راتوں کی قسم. یہ دس امام کون سے ہیں؟ اتنی لطیف تعبیر ہے. حضرت حجت سے پہلے جو امام ہیں ان کا نام کیا ہے؟ امام حسن عسکری علیہ السلام. فرمایا من الحسن الى الحسن, اس حسن سے اس حسن تک دس ائمہ کی قسم ہے. یہ امام کا کلام پڑھ رہا ہوں آپ کے سامنے میں. والفجر حضرت حجت کی قسم, پھر ولیال عشر, سلسلہ امامت میں دو حسن ہیں, چار سلسلہ اسمت کو دیکھیں تو چار محمد ہیں, چار علی, دو حسن, حسین بھی ایک ہے, فاطمہ بھی ایک ہے. لہذا من الحسن الى الحسن, ایک حسن سے, حسن عسکری سے حسن مصطفیٰ تک ساری حجتوں کی قسم. اب بات کو نہ ضائع کیجئے گا جس جشن کے لیے آپ بیٹھے ہیں. وشرف, دو برابر کی ہستیوں کی قسم. اور ایون ایون کو ایون کہتے کیوں ہیں؟ کہ وہ دو برابر ہیں. دو برابر کی ہستیوں کی قسم, یعنی علی و زہرا سلام اللہ علیہما کی قسم, بنس حدیث معصوم, سبحان اللہ. حضرت حجت کی قسم, حسن سے حسن تک کی قسم, پھر علی و زہرا کی قسم, وشف والوتر, اور ایک تنہا کی قسم. یا وہ محمود ہوتے ہوئے تنہا ہے, یا یہ محمد ہوتے ہوئے تنہا ہے. والوتر واللیل اذا یسر, اور اس رات کی قسم جو گزر جائے گی اور پھر صبح نمودار ہوگی, یعنی ظہور قائم کی قسم. امام نے فرمایا جو کہ جب صبح نمودار ہوگی تو والفجر, فجر ہے مہدی, عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف, الفی ذالک قسم لذی ہجر. اس کے بعد فرمایا کیا ان قسموں میں صاحبان شعور کے لیے کوئی علامت ہے یا نہیں ہے؟ یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تاریخ یعقوبی اہل سنت تاریخ ہے, اس کی جلد نمبر دو میں جملہ سرکار ختم مرتبت کا موجود ہے کہ بعض لوگوں نے جب آ کر کو سوال کیا تھا اس عقد کے بارے میں تو حضور نے فرمایا تھا کہ میں نے فاطمہ کو علی کے ازدواج میں نہیں دیا, اللہ نے فاطمہ کو علی ابن ابی طالب کے ازدواج میں دیا. جی جن لوگوں نے آ کے خاصگاری کی بھی اور اس لائق نہیں تھے کہ اس کے بعد گویا حضور کے غیظ و غضب کا سامنا کرنا پڑا اور پھر حضور منتظر رہے, یہاں تک کہ امام نے فرمایا ہے کہ یہ عقد زمین پر جب ہوا اس سے 40 دن پہلے آسمانوں پر. اور بہار الانوار میں علامہ مجلسی نے جلد نمبر 43 میں اس عقد کے بارے میں پوری تفصیل لکھی, ایک کے بعد ایک روایت ہے کہ اس عقد کا ولی اللہ سبحانہ و تعالی ہے. جی اللہ اس کا ولی ہے, اس عقد کا ولی اللہ سبحانہ و تعالی ہے. اللہ نے خود خطبہ پڑھا, علی و زہرا کا کسی وکیل نے نہیں پڑھا, ان کے خالق نے خود پڑھا ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پڑھا ہے. اللہ ولی ہے. ایک خطبہ جبرائیل نے دیا, والخطیب جبرائیل, جبرائیل خطیب ہے. فرمایا میکائیل الداعی, وہ دعوت دینے والے ہیں, اور اسرائیل وہ نچھاور کرنے والے ہیں. الناصر و اسرائیل, کیا نشاور کرنے والے؟ تناصر و ثمار الجنہ, ملائکہ پر جنت کے جو پھل تھے وہ نشاور کیے گئے, اور حوروں کو حکم دیا گیا کہ وہ سورہ یاسین, سورہ شورا اور سورہ طہ کی تلاوت کرے جنت میں جب عقد علی اور زہرا ہو رہا تھا. سبحان اللہ. اور یعنی بڑی لطیف تعبیر ہے کہ جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ, ایک حدیث کا مفہوم یہ ہے کہ سیدہ کونین کی اور جنت میں رضا چاہے گا تو وہ یہ کرے گا کہ ان کے ماننے والی کسی بھی خاتون کے پاس اللہ سبحانہ و تعالیٰ کچھ قیمتی لباس اور زیورات وہ جنت میں بھیجوائے گا تاکہ ان کے راضی ہونے سے پھر سیدہ بھی راضی ہو جائے. اور یہ اہتمام کیا گیا اس وقت بھی کہ جب عقد علی اور زہرا ہو رہا تھا, کہ
कि जन्नत की हूरों में लिबास तकसीम किए गए, जेवरात तकसीम किए गए, यानी एक अजब ही खुशी का माहौल था जमीन और आसमान के दरमियान। और अल्लाह सुबहान व तआला ने जो खुद खुतबा पढ़ना शुरू किया वो खुतबा ये था कि अल्हम्द रिदाई वल अजमत किबरियाई वन नास कुल्लुहुम अबीदी व इमाई इन्नी कद ज़व्वजतु फातिमा अमती बिअलीन सफवती। ये पहुंचा, अल्हम्द मेरी चादर है, अल्लाह कह रहा है। इसका क्या मतलब है मैं नहीं जानता, अल्लाह जानता है, 14 मासूमीन जानते हैं। अल्हम्द रिदाई अल्हम्द मेरी चादर है वल अजमत किबरियाई और मेरी अजमत मेरी किबरियाई है और वन नास कुल्लुहुम अबीदी व इमाई जितने भी इंसान हैं ये सब मेरे बंदे हैं और मेरी कनीज़ें हैं। इन्हीं का ज़वज़ तो मैं इस दिवाज में दे रहा हूँ, कोई वकील नहीं दे रहा, अल्लाह खुद दे रहा है इस दिवाज में, मैं खुद इस दिवाज में दे रहा हूं। फातिमा को जो मेरी कनीज़ें खास हैं बे अली सफवती उन अली के इस दिवाज में के जो मेरा इंतखाब खास है। सुभान अल्लाह। जी सलाम वाला सलाम वाले क्या वारिस आदमा सफवतिल्ला सफवती मेरा खास इंतखाब अली इब्न अबी तालिब है जिसे मैंने खुद मुंतखब किया है। ये इज्तिवाज हुआ हिजरत के 22 महीने गुजर चुके थे हिजरत को और जब दूसरों का रिश्ता रद्द हो चुका था तो फिर मौलाए कायनात के पास उन्होंने आकर ये कहा था कि अली आप क्यों नहीं जाते, तो अली इब्न अबी तालिब ने कहा था कि मुझे हया माने आती है कि मैं जाऊं और रसूल अल्लाह से इस बात का जिक्र करूं, लेकिन हुक्म खुदा आया उसके बाद अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम जब पहुंचे वहां पर और इस बात का इजहार फरमाया तो हुजूर ने कहा कि आपके पास क्या है इस माले दुनिया में से, फरमाया कि या रसूल अल्लाह ज़रा है का ज़रा को फरोख्त कर दीजिए और उसके जरिए से महर का अहतमाम कीजिए और उस महर ही के जरिए से सैयदा कौनैन सलामुल्लाह अलैहा के घर में के जो कुछ 12 चीजें हैं या उसको अगर और तफसील में जाए तो 17 चीजें हैं जिसमें कुछ मट्टी के बर्तन हैं कुछ इस तरह का अहतमाम है उसके लिए अहतमाम फरमाइए। ये जो अहतमाम होता है ना अख्त के मौके पर ये लड़की के बाप की जिम्मेदारी नहीं करार पाई, यहाँ लड़के की जिम्मेदारी करार पाए, वो एहतमाम करें, वो महल से एहतमाम करें। जी और इस दिवाज पर हुजूर ने एक नया लिबास आमादा किया सैयदा कौनैन सलामुल्लाह अलैहा के लिए। इब्ने जोजी ने लिखा है तारीख में कि शबे उरूसी बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा के दर पर एक फकीर आया तो बीवी वैसे जो लिबास जेब तन फरमाती वो पैमन लगा हुआ लिबास होता कभी और वो जो नया लिबास उरूसी के लिए था वो शबे उरूसी ही उस फकीर को अता कर दिया बीवी ने। हुजूर मुकर्रम ने एक सवाल पूछा, काश इस बात को मैं पहुंचा सकूं। हुजूर मुकर्रम ने एक सवाल पूछा, ये जो मेरे यूं दाहने बाने तशरीफ फरमाए आज तशरीफ लाए वो और वो चाह रहे थे कि और मुझसे रिक्वेस्ट भी की गई कि रेलिवेंस ऑफ इमामत इन करंट एरा इस पर बात की जाए। देखें ये रेलेवेंस ऑफ इमामत है यहां पर कि आप जिन्हें हुज्जत समझते हैं उनकी जिंदगी ये है कि जब उन्होंने अता किया तो फिर हुजूर ने जाके पूछा कि ऐ ज़हरा आपने नया लिबास जो शबे उरूसी का था वो ही अता कर दिया फकीर को। तो एक इतना खूबसूरत जुमला जिसकी तरफ मैं कम अज कम आज ही जब मैं दोबारा मुताला कर रहा था तो और मुतवज्जे हुआ। बीबी ने जवाब दिया अपने बाबा को, बाबा मैंने ये नया लिबास इसलिए दिया कि मैं आपकी तरह होना चाहती हूं, ताकि मैं आपकी तरह हो जाऊं। सुभान अल्लाह। लकद काना लकुम फी रसूलिल्लाह उस्वतुन हसना और वे फरमाया कि मैं चाहती हूं कि इस आयत पर अमल करूं कि लन तनालुल बिर हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून कि तुम नेकी के कमाल को उस वक्त तक पा नहीं सकते जब तक वो अल्लाह की राह में ना दे दो जो तुम्हें पसंद है। जो सीरत खदीजा है वह सुन्नत फातिमा जहरा में नजर आई, यहां से वहां तक एक और मिलकर सलवात भेजते हैं फातिमी और हैदरी मोहम्मद और आले मोहम्मद का। अल्लाहुम्मा सल्ला अला तो ये सादा तरीन इज़्ज़वाज लेकिन वो बाबरकत तरीन के इन्ना आतैना कल कौसर इसी इज़्ज़वाज का सदका है और आज के जश्न का सदका है तमाम सादात का वजूद, तमाम सादात का वजूद आज के जश्न का सदका है। तो अल्लाह सुभान व तआला ने इस नस्ल में वो बरकत अता फरमाई और हमारे लिए वो उस्वा हसना अली ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की जिंदगी से कि जब बीबी तशरीफ भी लाई
तो उस वक्त मैं तफसील में नहीं जा सकता, मैंने अर्ज़ किया कि आज मुख्तसर बात रखना चाहता हूं, अपनी मौत को भी याद फरमाया। एक अजब अंदाज है कि या अमीर अल मोमिनीन, आज मैं अपने बाबा के घर से आपके घर मुंतकिल हुई हूं, तो मैं तसव्वुर कर रही हूं कि आपके घर से कब्र में भी मुंतकिल हो रहा है। और क्यों ना हम इस जिंदगी का आगाज सारी रात इबादत से करें। अब देखें, जब हम कोई ऐसे मफहूम पर बात कर रहे हों कि जो हमारी जिंदगियों में भी हो और अहले बैत की जिंदगी में भी हो, तो उसमें अदब बहुत एहतराम और माने है कि मैं वही बात कह सकता हूं जो रिवायत में, उससे ज्यादा आगे मैं कह नहीं सकता कुछ। तो हमसे कहा गया कि दो रकत नमाज पढ़कर उस जिंदगी का आगाज करो, उन्होंने सारी रात नमाज और इबादत में गुजारी। लिहाजा जब अमीरुल मोमिनीन पहुंचे सरकारी खदमे मुर्तबत के पास, अगले दिन मुलाकात हुई, तो हुजूर ने ये पूछा कि अली आपने अपनी जौजा को कैसा पाया, और अली इब्ने अबी तालिब इमामुल मुत्तकीन ने जवाब दिया कि मैंने फातिमा जहरा को इबादत परवरदिगार में बेहतरीन मददगार पाया। पता नहीं सुभान अल्लाह, اللهم صل على محمد وعلى محمد। इबादत खुदावंदी में बेहतरीन मददगार पाया। काश इस बात को कभी और तफसील से भी बयान किया जा सके, लेकिन इस वक्त का जो फैमिली सिस्टम यहां पर डिस्टर्ब होकर उसका पूरा फैब्रिक बिखर गया पहले ही से, और यहाँ की जो ओल्ड जनरेशन है वो भी परेशान है अपनी नई जनरेशन के लिए, क्योंकि उनकी ओल्ड जनरेशन में भी कम अज कम कुछ ना कुछ एथिक्स थे जो आज खत्म हो गए। तो जिस शैतानी रास्ते पर ये चल पड़े, हम अपने आप को बचा सकें। इस वक्त नए सेंसिस के आपके सामने कुछ जो नए फिगर्स हैं वो आए हैं, उसमें आपने देखा कि कितना ज्यादा डिवोर्स का रेशो भी बढ़ गया और कितना ज्यादा सेपरेशन का रेशो भी बढ़ गया, और वो बढ़ते उसका लाजमी जो सिस्टम बन चुका उसका लाजमी नतीजा ही है, उसका इख्तिताम ही इस बात पर। इसलिए कि बहरहाल अब किसी को अच्छा लगे बुरा लगे, कुरान की आयत है सूरह निसा की, अर्रिजालु कवामून अला निसा, कि अल्लाह सुभान व तआला ने मर्दों को विलायत अता की है औरतों पर। अभी कुरान की आयत है, अल्लाह सुभान व तआला ने देखे विलायत का एक पूरा सिस्टम रखा है। इस विलायत के सिस्टम को जहां गए डिस्टर्ब करेंगे उसका ट्रिकल डाउन इफेक्ट होगा नीचे तक, ये ध्यान में रखिएगा। इस विलायत का मतलब भी क्या है, इस विलायत का मतलब हर किस्म की बेबंदोबारी नहीं है कि जो चाहे मत करता फिरे, इसकी भी अपनी तफसील है। लेकिन सबसे पहले तो वली अल्लाह, अल्लाह वली उल्लदीन आमन युखरिजुहुम मिनज़ ज़ुलुमाति इलन्नूर, अल्लाह वली है, रसूल वली है, मौला अली वली है, ये सब जानते हैं, आयमा अलैहिम सलाम वली है, इनकी विलायत एब्सोल्यूट मुतलक। अल्लाह सुभान व तआला गनी अल इतलाक है, वाजिबुल वजूद है, उसने अपनी विलायत पूरी अता की रसूल अल्लाह को, रसूलुल्लाह से विलायत पहुंची मौला अली तक। ज़िलहज्ज का महीना है जब 18 ज़िलहज्ज को हम जश्न मनाएंगे, तो विलायत ऑफिशियल मुंतकिल हुई जब 1,25,000 के मजमे में गदीर के मैदान में शम्सुज़ ज़ुहा ने बद्रुद दुजा को हाथों पे बुलंद किया और फरमाया मन कुंतु मौला फहाज़ा अलीउल मौला। मैं सोचता हूं कि 1,25,000 के मजमे में जब हुजूर ने अली इब्ने अबी तालिब को अपने शानों पर बुलंद किया होगा, तो वो अली जो पहले ही अली था और कितना अली हो गया होगा। ये विलायत मुंतकिल, विलायत मौला अली अलैहिस्सलाम से इमाम हसन अलैहिस्सलाम, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम से होते हुए तमाम आइम्मा हज़रत हुज्जत, वो वली मुतलक है। उनकी गैबत के जमाने में फकीह को विलायत दी गई, अलबत्ता इसमें खुद एक बहस फकीह है कि कितनी विलायत पहुंची, फतवा देने की विलायत, उमूर हिजबिया में विलायत, गवर्नेंस की विलायत कितनी पहुंची और कितना उस विलायत को इस्तेमाल करने का हक है वो एक अलग बहस है, लेकिन बहरहाल कहीं ना कहीं किसी हद तक विलायत मुंतकिल हुई। इसका यह मतलब नहीं कि वो गलती नहीं कर सकता, वो गैर मासूम, लेकिन निजाम चलाने के लिए कोई ना कोई सिस्टम जरूरी था। और
फिर फकीर जो है वो हर घर में आकर तो चेक नहीं कर सकता, लिहाजा बाप को विलायत दी कि अगर बेटी शादी करना चाहे तो बाप की इजाजत ले। एक घर का सिस्टम रखा, जब इज्दवाज हो जाए तो फिर शौहर की विलायत रखी। बात बाजे हो रही है। जब आप इस अथॉरिटी और विलायत के सिस्टम को ना माने, इसका लाजमी नतीजा फैमिली सिस्टम का करप्ट होना है। अब इस विलायत का मतलब क्या है? इस विलायत का मतलब, या जहां अल्लाह सुभान व तआला ने कहा ना कि अर्रिजालु कवामून अलन निसा, वहां आगे फरमाया कि इन अल्लाह उलुवन कबीरा या अलियन कबीरा। मैं एक मरतबा और कुरान की जो कि आयत है एहतियात से चेक कर लूं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अलियन कबीरा। देखो तुम्हें ये अथॉरिटी अता तो की है, लेकिन अल्लाह ही है कि जो अलियन कबीरा सबसे बुलंद भी है, सारी किबरियाई उसके पास है। अकड़ में ना आ जाना, गुरूर में ना आ जाना, तकबर में ना आ जाना, बल्कि इस विलायत में एक जिम्मेदारी और ऐड की जो खुद आयत में इशारा है, और वो ये है कि तुम्हें नान नफका फराहम करना है अपनी जौजा का, बच्चों का वाजिब है, उस पर कोई वाजिब नहीं, तुम पर वाजिब है। बास सूरतों में अगर इस विलायत का मिसयूज किया जाए तो फिर विलायत साकित भी हो गई, जैसे खुद बाप हत्ता बाप की विलायत। अब तफसील में तो जाने का मौका नहीं, लेकिन मिसाल के तौर पर बाप किसी भी हमको रिश्ते से कोई शादी करने करवाने के लिए तैयार ही ना हो रहा हो, तो बात सूरत ऐसी आ जाती है कि उसके बाद फिर बाप की विलायत भी साकित हो जाती है, क्योंकि मिसयूज कर रहा, चूंकि मासूम नहीं है। मासूम फकत 14 जहां एब्सोल्यूट विलायत है। वो कहते हैं आधा सेब हलाल तो हलाल, आधा सेब हराम तो हराम। क्या बात है, गुज़श्ते तकरीरों से इसको ज्वाइन करते जाइएगा, यहां एब्सोल्यूट विलायत। इसीलिए अल्लाह सुभान व तआला ने जहां इताअत का हुक्म दिया ना कुरान में, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्र मिनकुम, यहां पर किसी कैद के साथ नहीं लिखा कि अगर रसूल तुम्हें यह कहे तो इताअत करो, बल्कि अर्ज यह है कि रसूल अल्लाह ने मौला अली की कोई फजीलत अगर कह के तो बयान ही नहीं की। اللهم صل على محمد وعلى محمد। समझदार मजमा तो पहुंच गया, अपने गैर मानूस सुनने वालों के लिए भी इस जुमले की वजाहत में कह दूं, यानी हुजूर ने यह नहीं फरमाया अगर कह के कि अगर मेरे बाद कोई मौला होता तो अली होता। हुजूर ने यह नहीं फरमाया कि अगर कल अलम दूंगा, अली के मामले में अगर मगर चूंके चुनांचे ऐसे वैसे कैसे है ही नहीं, जिसका मैं मौला हूं। चूंकि है इस्मत कुबरा, विलायत मुतलक है। बात वाजे हो रही है। अब वो अगर कोई और किसी के लिए कह दिया हो अगर, तो उसका मैं जिम्मेदार नहीं हूं, लेकिन अली शेर ने अभी तालिब के लिए कहीं अगर नहीं, क्या अगर मैं इल्म का शहर हूं तो अली उसका दरवाजा है। नहीं, पर मैं कल अलम दूंगा, मैं इल्म का शहर हूं अली उसका दरवाजा है, मैं जिसका मौला अली उसका मौला है, मैं इल्म हिकमत का शहर हूं अली उसका घर है। बात वाजे। लेकिन वालदैन के लिए फरमाया वा इन जाहदा कुरान, अगर ये तुम्हें शिर्क की तरफ बुलाए फला तो तहमा, तो मना कर दो, तो इताअत ना करना, इसलिए कि वालदैन मासूम नहीं। वसाहिबहु माफी दुनिया मारूफा, का दुनिया में उनका एहतराम रखना, आगे फौरन आया था, दुनिया में उनका इज्जत एहतराम पूरा रखना, इताअत ना करना। इस तरीके से मैंने अर्ज किया कि बाप और शौहर के लिए भी जो अथॉरिटी रखी उसमें मुतलक नहीं है वो, लेकिन बहरहाल एक सिस्टम रखना, उस सिस्टम के साथ जब जिंदगी गुजारेंगे तो मासूम तो कोई भी नहीं, कहीं ना कहीं कोई कमी बेशी तो होगी।
लेकिन जब आप सिस्टम को कबूल ही ना करें तो फिर तबाही होगी। जब आप सिस्टम को कबूल करेंगे कि हाँ एक निजाम है अल्लाह सुभान व तआला ने रखा है, बहरहाल एक फाइनल वर्ड होना चाहिए किसी का, वरना मैं आपसे कह रहा हूं कि जिंदगी इब्तिदा में अतजब कितने ही ऐसे केसेस हैं, क्योंकि कम्युनिटी में और कम्युनिटी के अलावा बाहर भी जब बहुत सी आप सूरतेहाल सुनते हैं या कुछ लोग आके अपना जाती मामला बयान भी करते हैं तो उसमें ऐसा भी जरूर होता है कि उस वक्त तो बड़ा अच्छा महसूस हो रहा था कि बहुत कुछ माल भी मिल जाएगा सिस्टम की वजह से और आगे के लिए सोशल हेल्प भी मिलती रहेगी, लेकिन वो के जो कान भरने वाले थे या कान भरने वालियां थी, दोनों तरफ से बात कर रहा हूं, जब ये सेपरेशन हो गया तो एक दो महीने बाद किसी का कुछ अता पता नहीं, सब अपनी जिंदगियों में। तो आपने अपने बच्चों के लिए या अपने आप के लिए फाइनेंशियल स्टेबिलिटी कहीं से तलाश कर भी ली तो एक खातून अपने बच्चों के लिए बाप कहां से लेकर आएगी, एक मर्द अपने बच्चों के लिए मां कहां से लेकर आएगा, और उसके बाद जो आगे तरबियत का सिलसिला बढ़ा उसका नतीजा ये बना कि कहीं ना कहीं फिर वालदैन या सिंगल जो पेरेंट्स हैं उन्हें बहुत कॉम्प्रोमाइज करना पड़ता तरबियत के मामले में, कॉम्प्रोमाइज करते हैं क्योंकि फिर उन्हें अपना निजाम जिंदगी भी चलाना, और बच्चे जब ये देख रहे होते हैं कि हमारे वालदैन में से दोनों या कम से कम कोई भी एक वो उन एथिकल वैल्यूज पर खुद ही नहीं पूरे उतरते तो उनकी बात का असर ही नहीं रहता कि सामने वो कुछ कह सके, तो खुद बखुद तरबियत का वो मामला बनता है आगे जाकर। देखिए एक वेस्टर्न कंट्री में जब मैं गुफ्तगू के लिए गया हुआ था कुछ सालों पहले की बात है, तो वहां उन्होंने ये कहा, वहां के रहने वालों ने मोमिनीन ने, कि यहां एक जुमला बड़ा मशहूर है सिस्टम में, वो ये कि आप जो तशरीफ लाए यानी मैं और आप सब मिलाकर, वो कहते हैं कि आप हमारे नहीं हैं, आप वहां के जहां से आए, आपके बच्चे 50% हमारे हैं, उनके बच्चे 100% हमारे हैं। उसमें जो सिस्टम है ना वो यही है कि उसके बाद मां बाप ही ना रहे, मां बाप ही नहीं रहेंगे तो बच्चे कहां मां बाप के रहेंगे, मां बाप तो सिस्टम के बन जाएंगे, और उनका भी एक निजाम है और हमने भी कोई कसर नहीं छोड़ी थी। कल मजलिस पढ़ रहा था शहादत इमाम जवाद अल इस्लाम की, हिर्ज इमाम जवाद है आप बाजू पे बांधे, इसका असर रिवायात में भी उलमा ने भी लिखा है कि सूरह फलक और सूरह नास पढ़कर सोए, हिर्ज इमाम जवाद अल इस्लाम चाहे आप अपने पास रखें लेकिन बाजू पे बांधने का एक अलग असर है, वो बांधे तो शयातीन जिन और इंस के फितने से महफूज रहेंगे। ये हिर्ज इमाम जवाद वो है कि जो इमाम ने मामून को दिया था, मामून कल की तकरीर याद आ रही है, जवाद वो होता है कि जो बगैर इस्तेहकाक के अदा करता है, है मेरे اللهم صل على محمد وعلى محمد امام نے مامون کو دیا تھا جب اس کی جان کو خطرہ تھا اور اس نے کہا کہ فرزند رسول مجھے کچھ عطا فرما دیجئے کہ میری جان بچ جائے اور امام اسلام نے اسے یہ حرز دیا تھا ایک حرز طولانی ہے ایک حرز مختصر بھی ہے مفاتح جنان میں آپ کو باقیات الصالحات جو حاشیے پر دعائیں لکھی ہوتی ہیں اس کی فہرست میں آپ کو حرز امام جواد مل جائے گا وہاں سے اسے لکھے خود ایک سادہ سفید کاغذ پر اب وہ آخر درود کے ساتھ اپنے ہاتھ باندھ لیں اور اس کا اثر دیکھیں اور ساتھ میں یہ ریکویسٹ ہے کہ تھوڑا سدھر بھی جائیں فقط کچھ باندھ لینے سے تو نہیں ہوگا نا جب تک انسان خود سدھرنے کو تیار نہ ہو اللهم صل على اب وہ میری کیفیت یہ ہو گئی اس وقت وہ جب کسی نے آ کر ایک عالم دین سے یہ کہا
कि घर में चोरियां बहुत हो रही हैं तो कुछ वजीफा बतलाइएगा। उन्होंने जब वजीफा बतलाया तो उसके बाद आलिम ने कहा कि ऐसा कीजिएगा भाई कुत्ता भी एक पाल लीजिएगा। तो उन्होंने बड़ी अकीदत से जवाब दिया कि जनाब आपने दुआ दे दी इसके बाद क्या फर्क पड़ता है, हमारे तो आलिम भी आप हैं कुत्ते भी आप हैं, जो करना आपने करना हमने क्या करना है। तो ये जश्न है तो मैंने कहा कि थोड़ा सा आप मुस्कुरा भी जाएं। मिजाहुल मोमिनीन भी इबादत है, मोमिनीन के चेहरे पर खुशी ले आना भी इबादत है। सुभान अल्लाह, यहां से वहां तक एक हस्ती मुस्कुराती सलवात भेज दे मोहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ल अला। तो दुआ भी जरूरी है और डॉक्टर साहब तशरीफ फरमाए दवा भी जरूरी है, इसके बगैर मामला नहीं होगा। तो अगर फकर को हिर्स मान, यानी इसका मतलब है कि 15 साल तक मैं अपने बच्चे से बेगाना रहूं, अपनी जिंदगी में मगन रहूं, एक प्रॉपर्टी तो दूसरी प्रॉपर्टी तो एक बिजनेस तो दूसरा बिजनेस हो, यहां ट्रेवल तो वहां ट्रेवल, ये सब गलत नहीं है। लेकिन कल की बात से जोड़िएगा, मैं कुछ करता हूं बातें मजबूत रहे, कि ये सब कुछ हस्बैंड एंड वाइफ के रिश्ते की कॉस्ट पर नहीं होना चाहिए और तरबियत औलाद की कॉस्ट पर नहीं होना चाहिए। बाकी आप कीजिए, बात वाज़े ना। तो फिर 15 साल बाद आकर कोई आलिम दीन से ये कहे या मुझ जैसे एक तालिबे इल्म से ये कहे कि मौलाना कुछ लिख के दीजिए, तो वो तो फिर हजरत हुज्जत ही का काम है कि वो सर पर हाथ रखे तो विलायत तकवीने से कुछ हो जाए। वो तो कर सकते हैं, वो तो मनकुन तो मौला फाज़ल मौला के मिस्ताक। हम तो फकत यही अर्ज कर सकते हैं कि जो आप बो रहे होते हैं वही काट रहे होते हैं, इसलिए इस बात का एहतमाम कीजिए। और खासतौर पर अपने आप के लिए, बच्चों के लिए इस बात को भी ध्यान में रखिएगा। देखिए जब जमीन वैसे ही पड़ी रहे तो उसमें वीट तो आएंगे, जब दिलो दिमाग वैसे ही खाली रहे तो शैतानी ख्यालात तो भरेंगे। तो यहां शैतानी ख्यालात ना आने दीजिए और लेकर आइए बच्चों को इमाम बारगाह और मदरसे, ताकि वो पहले ही कुरान और नहजुल बलागा और सहीफे सज्जादिया और अपने शरीय मसाइल के उलूम से वाकिफ हो जाए। बात वाजे हो रही है। एक और बात पेश कर दूं, वो मैंने कहा ना कि पहले हरकतें 10-15 साल तक कुछ और हो, बाद में दुआ के जरिए से मामला एकदम पलट जाए। अब मैं इंडिया की मिसाल तो मुझे मालूम नहीं, लेकिन पाकिस्तान की मिसाल मैं दे सकता हूं। वो ये कि एक बच्चा बड़े गिड़गिड़ा कर ये दुआ कर रहा था कि मजार कायद जो है वो कराची से लाहौर शिफ्ट हो जाए। तो उसकी माँ ने पूछा कि ये किस किस्म की अजीब दुआ है। का दुआ यह है कि कल पर्चे में यही लिख कर लाया हूं कि मजार कायद लाहौर में है। तो आप पर्चे में कुछ लिख कर लाए और सारी जिंदगी भी नमाज शब में बैठकर ये पढ़ते रहे तो फिर कुछ नहीं होने वाला। ये हमारे भाई कह रहे हैं अकीदत की बात है, कुछ भी हो सकता है मौला की तरफ से। सुभान अल्लाह। तो अरे उनकी विलायत वो है कि वो इराक को शाम बना दे, शाम को इराक बना दे, मर्द को औरत बना दे, औरत को मर्द बना दे। अब जिन्हें इमाम हसन अलैहिस्सलाम का वाकया पता है उन्हें पता है, उनकी विलायत में तो है, उसमें तो कोई शक नहीं। तो अर्ज यह है कि लिहाजा दुआ भी अपने मकाम पर बहुत जरूरी है और जिस तरीके से कोर्स ऑफ लाइफ है उसमें आप इंस्पिरेशन इस मामले में आपने और हर मामले में लेनी है उन हस्तियों से कि जिन्हें अल्लाह ने हुज्जत बना के भेजा है। तो इस बात के लिए एहतमाम कीजिएगा। बस मैं इससे ज्यादा कहना नहीं चाहता। तो अगर माए बहने मेरी ना सुने कुरान की इस आयत को रिजालो कवामून अला निसा, वो रिस्पेक्ट भी दें उस एतबार से अपने शोहर को, और शोहर इस बात का ख्याल रखें कि अल्लाह सुभान व तआला ने जब एक अथॉरिटी अता की है तो उसके साथ जिम्मेदारी है, और जिम्मेदारी सबसे पहले नफके की भी है, अखलाक की भी है। सुभान अल्लाह। और बल्कि इस आयत को अगर मैं आपकी खिदमत में एक लफ्ज इसका और पढ़ू कि फसालेहात कानेदातुन हाफिजातुन, के बस वो सालेह बीवियां जो अल्लाह के हुक्म के सामने सर झुका देती हैं,
इसका मतलब यह है कि यहां अथॉरिटी का मतलब औरत को ज़ईफ बनाना नहीं, बल्कि उसके लिए एक स्पिरिचुअल वैल्यू और कदर का कायल होना है। उसके लिए एक रूहानी मकाम है जो अल्लाह सुभान व तआला ने रखा। तो इसलिए आज की गुफ्तगू यहीं तक। एक बात और भी कि जो पेरेंट्स हैं वो भी इस बात के लिए एहतमाम करें, और चूंकि सिस्टम इस बात का ज्यादा मुतकाजी बन चुका है कि जितना रिश्ते निकाह को डिले किया जाता है, डिले करो अभी, जल्दी ना करो ना। तो खुद हदीस में ये भी आया कि अगर किसी हमकुफ सालेह मर्द का रिश्ता आए और किसी सबब के बगैर बाप इनकार करे, तो फिर जो जमीन पे फसाद होगा उसमें वो भी शरीक है। बहरहाल एक तरफ से ये भी फरमाया, बड़ा खूबसूरत जुमला, बाद में यहां खत्म कर रहा हूं। फरमाया इस रिश्ते निकाह के लिए जल्दी भी करो, लेकिन इफरात तफरीत कहीं नहीं, इस्लाम सिराते मुस्तकीम में बैलेंस का ये देखो अपनी करीमा का हाथ किसके हाथ में दे रहे हैं। ये हदीस है, क्या मकाम है खातून का कि अल्लाह सुभान व तआला ने हर बेटी को उसकी बाप के लिए करीमा कहा है। करीमा अहले बैत जानते हैं किस बीबी का लकब है? सुभान अल्लाह, बीबी मासूम है, कुम सलाम अल्लाह, अल्लाहुम्मा सल्ल अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। जो बीबी मासूम है कुम अपने बाबा मुंशी कासिम अलैहि सलाम के लिए, वो हर बेटी अपने बाप के लिए, वो अहले बैत इस्मत के मकाम पर बाकी के रिश्ते में हर बेटी को करीमा कहा मासूम ने अपने बाप के लिए। कहिए देखो कि अपने करीमा कहा किसके हाथ में दे, तो उसके लिए एहतियात भी करो लेकिन बिना वजह मौखर भी ना करो। बात वाजे हो रही है? तो अज़ीज़ाने गिरामी, आइए उस उसूल की तरफ कि जो हमें अहले बैत अलैहिस्सलाम ने फरहम किया, उसके बाद आप अपनी जिंदगी में जो आसाइश पैदा करना चाहते हैं वो आपके अपने इख्तियार में है। आपने कहीं ना कहीं खुद ही इस बाउंड्री को तय करना है कि मैं किस चीज की कॉस्ट पर क्या चीज कर रहा हूं, या आपने खुद फैसला करना है, मैं और आप कोई नहीं बता सकते। बस बात यहां मैंने खत्म कर दी। अल्लाह सुभान व तआला से दुआ है कि परवरदिगार तुझे अली और फातिमा जहरा सलामुल्लाह अलैहिमा का वास्ता है कि जहां कहीं किसी घर में शैतान के असर की वजह से अल्लाह ना करे को नाचाकी हो रही है, तो परवरदिगार तू शैतान के शर को दूर करते हुए उस घर में वैसी उल्फत और मोहब्बत पैदा फरमा जैसे अली और फातिमा जहरा सलामुल्लाह अलैहा के दरमियान तूने अता फरमाई थी। ये निकाह के बाद की दुआ है कि जो पढ़ी जाती है, अल्लाहुम्मा अल्लिफ बैनहुमा कमा अल्लफ्ता बैना अली व फातिमा सलामुल्लाह अलैहिमा। ये वो आसमानी रिश्ता था कि जो आसमानों पर हुआ और फिर जमीन पर भी हुआ। आसमान पर अल्लाह ने पढ़ा, जमीन पर मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने पढ़ा। और मिलकर सलावात एक भेजिएगा मोहम्मद मेरे ख्याल में उनका नाम अहमद है, एक तो सैयद अहमद है कि जो अलील है, और आपके नेफ्यू जो थे सैयद कुमैल हैदर जी, सैयद कुमैल हैदर, अल्लाह सुबहानहु व तआला हमारे सैयद अहमद भाई उन्हें शिफाए कामिल आजला इनायत फरमाए, हॉस्पिटलाइज्ड हैं आप जानते हैं ये, और सैयद कुमैल हैदर हमारे काजमी भाई के जो नेफ्यू हैं उन्हें भी इमाम हुसैन काजिम अलैहिस्सलाम के सदक़े में शिफा अता फरमाए। परवरदिगार तुझे इस जश्न का वास्ता है कि जो खानदानी निजाम तू चाहता है और उस बुनियाद पर जैसे हजरत हुज्जत के लिए खादिम और नासिर वो नस्ल आमादा हो, परवरदिगार उस निजाम पर हमें चलने की तौफीक अता फरमा, अफ़ो दरगुजर की तौफीक अता फरमा, और हजरत हुज्जत के कल्ब मुकद्दस को हमारे घर से हमारी जिंदगियों से राजी खुशनूद फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंत समीउल अलीम बिजाह मुहम्मद व आलिहि तय्यिबीन ताहिरीन। जश्न का जब मौका होता है तो मुझे मैं चाहता ही हूँ कि मसाइब को मसाइब के हवाले से रखूँ, जश्न को जश्न के हवाले से रखूँ, लेकिन बहरहाल शब जुमा है और मुझे अब तक नहीं मालूम कि यहाँ पर का जो अनाउंसमेंट है तारीख के अतबार से वो क्या है,
तो मैं फकत सवाब की खातिर एक जुमला ये जरूर कह दूं कि जब अली ने ज़हरा को सुपुर्द खाक किया तो उस वक्त हुजूर से यह फरमाया कि फहफह सवाल वस्तखबिर हल हाल, आप खुद ही सवाल कीजिएगा कि ज़हरा पर क्या गुजरे है। ये एक जुमला काफी है। आयतुल्लाह वहीद खुरासानी ने यह फरमाया कि गोया अली इब्न अबी तालिब ने इस जुमले से इस बात का इजहार फरमाया कि या रसूल अल्लाह, ज़हरा ने सारी बातें तो मुझसे भी नहीं कही, आप खुद ही सवाल कीजिएगा। एक बाप ही पूछ सकता है बेटी से कि क्या गुजरी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा पर। अल्लाह अज़्ज़ा व जल हमें सैयदा कौनैन की शफाअत पाने वालों में शुमार फरमाए। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या बलसन या मीरल मोमिनीन या अली इब्न अबी तालिब या हुज्जतल्लाहि अला खल्क़िही या सैयदना व मौलाना इन्ना तवज्जहना व इस्तशफ़अना व तवस्सलना बिक इलल्लाह व क़द्दमना क बैन यदै हाजातना या वजीअ يا فاطمة الزهراء يا بنت محمد يا قرة عين الرسول يا سيدتنا ومولاتنا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيهة عند اشفعي لنا عند الله. مل کے نعرہ صلوات، اللهم صل وسلم.